Mr. Bipul, please pick up the phone. हेलो दोस्तों, मैं चैनल का होस्ट और आपका दोस्त शायद इस्माइल लेके आया हूँ एक और नया नेम रिंगटोन वीडियो। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं लाया हूँ बिपुल नाम का रिंगटोन वीडियो। अगर आपको इस रिंगटोन को डाउनलोड करना है तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक ज़रूर देखना। अगर आप वीडियो को कहीं भी स्किप करते हो तो वीडियो को डाउनलोड नहीं कर पाओगे। अगर फिर बाद में मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मत बोलना भाई आपने गलत बताया, मेरा डाउनलोड नहीं हुआ। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा आखिरी तक देखना। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इससे क्या होगा कि मैं आप सबके नाम की रिंगटोन यूट्यूब पर जब भी अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन जाएगी, आप रिंगटोन को इजीली डाउनलोड करके सेट कर सकोगे। और चलो दोस्तों, हम ज़्यादा लंबा ना करते हुए वीडियो को चलो हम स्टार्ट करते हैं। आपको बिपुल नाम का रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले खोल लेना अपना क्रोम ब्राउज़र। क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है fdmr.party। आप जहाँ पे ऐसा सर्च करोगे fdmr.party तो यहाँ पे सर्च कर लेना। जैसे आप सर्च करोगे तो आपके सामने देखो नया पेज खुल के आ जाएगा। आपको कहीं भी क्लिक नहीं करना है, सिंपली यहाँ पे नेम रिंगटोन मेकर पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे तो अब मैं देखो जहाँ पे रिंगटोन बनाता हूँ आपको वहाँ पे भेज देगा। तो आपको पहला ऑप्शन देता है देखो यूआर लैंग्वेज, तो यूआर लैंग्वेज को आपको नहीं छोड़ना है। और आईफोन 7 जो है बैकग्राउंड म्यूजिक सेलेक्ट करने का ऑप्शन, इसको आपको छेड़छाड़ करना है अगर आपको अपने हिसाब से रखना हो। तो इस म्यूजिक में ना आप अपना म्यूजिक सेट कर सकते हो, नोकिया का, एंड्रॉयड का, जॉमी का, गिटार का, सोनी एक्सपीरिया, फ़ोन बेल, गूगल एंड्रॉयड, ये सब भी है जो आप यूज़ कर सकते हो। मैं तो रोमांटिक गिटार यूज़ करता हूँ, इसी को सिलेक्ट करता हूँ। और ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हो तीसरा ऑप्शन, आपको नाम लिखना है जो नाम का रिंगटोन बना रहे हो। तो मैं मिस्टर बिपुल लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। उसके बाद फिर देखो यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है सेलेक्ट मैसेज आफ्टर योर नेम। तो यहाँ पे देखो आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट करना है जो भी आपको रखना हो। या मिस्टर बिपुल प्लीज पिक द फ़ोन, मिस्टर बिपुल समवन इज़ कॉलिंग यू, जिस हिसाब से भी आपको रखना है आप उस हिसाब से रख लेना। मैं प्लीज़ पिक द फ़ोन यूज़ करता हूँ, मैं इसी को रख लेता हूँ। और उसका रिंगटोन बनाने के लिए सिंपल यहाँ पे ग्रीन बटन में आ रहा है क्रिएट का, उस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे देखो आपका रिंगटोन बन के आ गया। मैं चलो आपको थोड़ा सा सुना देता हूँ। Mr. Bipul, please pick up the phone. सो गाइज़, आप लोगों ने सुन लिया कितनी प्यारी आवाज़ में बोल रही है। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो देखो यहाँ पे सिंपली रेड बटन आ रहा है डाउनलोड का, आप इस पर क्लिक करो तो देखो आपको ऐड आएगा, ऐड को कैंसिल कर देना है। आप देखो इजीली डाउनलोड हो गया है। तो आपको इसको चलो अंदर से सुना देते हैं थोड़ा ज़्यादा। Mr. Bipul, please pick up the phone. तो गाइज़, आप इस रिंगटोन को आराम से सेट कर लेना। अगर आपको सेट करने में कोई भी दिक्कत आएगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना, मैं आपको वहाँ बता दूंगा कैसे सेट करना है। और इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इससे क्या होगा कि मैं आप सबके नाम की रिंगटोन यूट्यूब पर जब भी अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन जाएगी, आप रिंगटोन को ईजिली डाउनलोड करके सेट कर सकोगे। तो दोस्तों चलो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लेकर अपनी फैमिली का बाय बाय, टेक केयर गाइस।